बदलते मौसम के चलते सबका खांसी से जुकाम से बुरा हाल है। आइए जानते हैं मौसम में कुछ ऐसे घर के नुस्खे जो आपको खांसी से तुरंत आराम देंगे। अगर आपको म्यूकस वाली खांसी है तो आप सूप, हर्बल टी या सिर्फ गर्म पानी जरूर पिएं। इससे आपका म्यूकस पतला होगा और आसानी से बाहर निकलेगा। आप कोशिश करें कि आप गर्म पानी से नहाएं और स्टीम भी लें। स्टीम लेने से आपका म्यूकस जल्दी बाहर आ जाएगा। म्यूकस बनाने वाली चीजें जैसे कि डेयरी प्रोडक्ट्स जैसे दूध, दही, इन सब से थोड़ी दूरी बनाएं। कोशिश करें कि आप स्मोकिंग बिल्कुल अवॉइड कर रहे हैं, क्योंकि स्मोकिंग से आपकी खांसी तेजी से बढ़ सकती है।